टेस्ला के साइबर ट्रक की बुलेट क्वालिटी चेक करने के लिए जब इस पर रोबोट्स के द्वारा गन से फायरिंग की गई तो बुलेट से ट्रक के आउटर बॉडी को ही डैमेज कर पाई, यानी बुलेट्स विंडो के आर पार भी नहीं हो पाई। इस ट्रक की बुलेट प्रूफ होने की खास बात यह है कि इसे बनाने के लिए खास तौर पर स्टेनलेस स्टील का इस्तेमाल किया गया है। परफॉर्मेंस और ड्यूरेबिलिटी के मामले में ट्रक परफेक्ट माना जाता है। वहीं यह ट्रक फ्यूचरिस्टिक लोगो बॉडी मटेरियल और एडवांस टेक्नोलॉजी के चलते 5 टन वेट कैरी करने के लिए कैपेबल है, क्योंकि इसका इंजन 845 हॉर्स पावर का होता है। अगर इसके प्राइस के बारे में बात की जाए तो इस ट्रक का एक्सपेक्टेड प्राइस 70 लाख के अराउंड होगा। इस ट्रक की 6 सीटर कैपेसिटी है। इंटीरियर में डिजिटल डैशबोर्ड जो कि किसी लग्जरी एक्सपीरियंस से कम नहीं है। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए वीडियो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।